जब पप्पू ने आई लव यू का मतलब बताया तो टीचर भी शर्मा गई। पप्पू इंग्लिश क्लास में था। टीचर ने पूछा, पप्पू बताओ आई लव यू का मतलब। पप्पू बोला, मैडम मतलब आई मतलब मैं, लव मतलब प्यार और यू मतलब छुट्टी। टीचर चौंकी, भाई छुट्टी कहां से आई? पप्पू बोला, जब ये 3 शब्द बोलो तो सामने वाला छुट्टी पर चला ही जाता है। पूरी क्लास हंसी से गिर पड़ी। टीचर ने कहा, तू ही एक दिन मेरी नौकरी की छुट्टी करेगा। पप्पू क्या बोला? उसे सुनने से पहले 3 सेकंड में चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। 2, 1, go! पप्पू बोला, थैंक यू मैम, लव यू टू।